तो आज जा रहे हैं अपने होम टाउन के एक रैंडम सर्च की गई वाटरफॉल को एक्सप्लोर करने। रास्ता क्या है? रास्ता है? गाड़ी चली गई। रास्ते करो रिकॉर्ड। भाई काम तो कर गाड़ी बनाने वाला थोड़ा सा। अरे तो तुम रास्ते की रिकॉर्डिंग करो, पकड़ लिया है सीएफएस और रास्ता थोड़ा ज्यादा कटिंग हो रहा है। अरे गिरे भी धुले कपड़ा पहन के पगडंडी में ही चलने दो। घास में नहीं, पगडंडी में। अरे बाबू फटेगा, गाड़ी स्लिप होगी। उतरो। गांव वालों के लिए नॉर्मल है, शहर वालों के लिए थोड़ा कठिन है। नहीं यार, ये वो रास्ता नहीं है, ये वही रास्ता है। ये वाटरफॉल देखते हैं, ये वाटरफॉल हो रहा है। हम वो वाटरफॉल पहुंच गए हैं जो वो काफ़ी देर से ढूंढ रहे थे। इतने लोगों से रास्ता पूछने के बाद ऐसा वाटरफॉल आए हैं जो अनएक्सप्लोर्ड है, अनटच्ड है। टच्ड है तो बस सिर्फ फिशरमैन,